अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। आज माशाल्लाह मेरे दोस्त बहुत ज़बरदस्त और अच्छी और लाट मैं अपने दोस्तों को दिखा रहा हूँ। बहुत मेरे दोस्तों की रिक्वेस्ट है यूसुफ भाई कोई हमें राजमपुरी और हैवी और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त और हाई लेंथ करने वाले बकरे दिखाएं। आज माशाल्लाह मेरे दोस्त बहुत मैंने अपने दोस्तों की फरमाइश मैंने पूरी कर दी है। आज मैं आपको बहुत ही स्पेशल बकरे मैं आपको दिखा रहा हूँ, आज तक किसी ने नहीं दिखाए होंगे जो आज मैं आपको बकरे दिखा रहा हूँ। और बहुत ज़बरदस्त है और बकरे थोड़े जी हैं, ज़्यादा नहीं है, सिर्फ ये हैं 10 बकरियों की लाट है माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी लाट है, 2022 की कुर्बानी के लिए है। बहुत ही प्यारे और आउट क्लास नस्ल के मेरे दोस्त बकरे हैं, तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, अपनी मिसाल आप खुद ही हैं। जो मेरा दोस्त 2022 की कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहता है वो आए हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह इंतहाई और मुनासिब और अच्छी चीज़ मिलेगी आपको। वीडियो मेरी पूरी देखना, इंशाल्लाह मैं आपको बहुत फ़ायदे के लिए बातें करता हूँ, आपको इन्फॉर्मेशन बताता हूँ और बहुत ही मैं आपको अच्छी इंशाल्लाह बातें बताऊँगा जो आपके काम आएगी बातें। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, 7 घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। देखिए मेरे दोस्त, जो राजमपुरी बकरे मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये टोटल गिनती में जो आ रहे हैं ये 10 बकरे हैं और इनकी एज जो है मेरे दोस्त वो है 7-8 महीने इनकी एज है। माशाल्लाह VIP और अच्छी क्वालिटी वाले बकरे हैं, हाइट और लेंथ और ग्रोथ करने वाले बकरे हैं। मेरे दोस्तों की रिक्वेस्ट है यूसुफ भाई भी हमें 8 तो 10 बकरे दिखाएं जो राजमपुरी और अच्छी क्वालिटी वाले बकरे हों और बहुत ही ज़बरदस्त और रेट भी बिल्कुल मुनासिब हो, चीज़ भी साफ़ सुथरी हो। आज मैं अपने दोस्तों की फरमाइश पूरी कर, चीज़ भी साफ़ सुथरी है और रेट भी इंतहाई मुनासिब। रेट मैं आपको लाजमी बताऊँगा इनको, रेट के साथ मेरी वीडियो की आँखें बिल्कुल वाइट और चेहरा बिल्कुल गुलाबी। और देखें माशाल्लाह इसमें 2-3 बकरे जो आ रहे हैं वो सिंगों में आ रहे हैं, बाकी तमाम के तमाम बकरे गोने बकरे, हर बकरा इसमें एक से बढ़कर एक। और तोता फेस झालर वाले गुलाबी जल्द वाले बकरे और यही बकरे होते हैं मेरे दोस्त जो लाखों में चले जाते हैं और अच्छे बकरे यही होते हैं मेरे दोस्त जो पूरे पाकिस्तान में इनकी डिमांड है। इनको कहीं भी लेके जा पालें आप आसानी के साथ पाल सकते हैं। कुछ मेरे दोस्त कहते हैं यूसुफ भाई इनको खिलाना पिलाना क्या होता है। मेरे दोस्त मैं आपको इनकी पूरी खुराक मैं आपको बताऊंगा और जहाँ भी इनको लेके पालें, मर्रे में भी लेके पालें, जहाँ पे आप ठंडे इलाके में भी पाल लें, आपको यह आसानी के साथ कोई मसला नहीं है, क्या दिक्कत कोई नहीं आएगी और आसानी के साथ आपको इनको पाल सकते हैं। सिर्फ इनकी जो मेन ग़िज़ा है गंदों में वो मैं आपको कॉल पे बता दूंगा, फ़ोन पे बता दूंगा। आप इनको यह खुराक डालें। देखो ये आपके सामने हम भी मकाई डाले हुए आपके सामने खा रहे हैं और एक्टिव है माशाल्लाह, कुछ भी नहीं होता। जहाँ भी आप इनको पालें पाल सकते हैं। यहाँ पे भी हमारे पास भी गर्मी सर्दी होती है, आसानी के साथ भी अल्हम्दुलिल्लाह पालते हैं ये बकरे और माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त अब बहुत फ़ायदे वाले बकरे हैं माशाल्लाह। ये बकरे लाखों में चले जाते हैं। अगर ये बकरे मैं आपको इंतहाई मुनासिब दे रहा हूँ ना मेरे दोस्त, आप इनको अच्छी आपको इनमें रोज़ी मिलने वाली है। आप 2022 के कुर्बानी का सीज़न लगाएं, आपको जितना भी बकरा ज़रूरत होगा 10 है 20 है 50 100 200 जितना भी बकरा ज़रूरत होगा इंशाल्लाह ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप करें। और लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है, जामपुर रोड पुलिसरा, ये मेरी लोकेशन है। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप करते हैं आ सकते हैं, हमारा बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट कर सकते हैं। और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आप सब्सक्राइब करें, 7 घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं आपको दिखाता रहूँ। देखिए मेरे दोस्त मैं आपको बकरे जो है ना चला फिरा के दिखा रहा हूँ, भूखे जानवरों की वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। देखिए आपके सामने जनता जो खिला रहा हूँ बहुत ही भूखे हैं, भूखे जानवरों के इस वजह से जानवरों की वीडियो बना के दिखाता हूँ। इसमें जानवर एक्टिव और अच्छी तरह का फार्म हो जाता है डबल हड्डी में। और इनकी चमड़ी जो मेरे दोस्त जो राजमपुरी प्योर बकरा जो होते हैं उनकी चमड़ी जो है बहुत ही नरम होती है, बहुत जल्द इनकी नरम होती है। वो बकरा बनने वाला होता है, वो उनकी ग्रोथ और हाइट और लेंथ और अच्छी लेंथ होती है। और हर बकरा इसमें एक से बढ़कर है कि माशाल्लाह बहुत ही प्यारे बकरे, तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, अपनी मिसालें आप खुद हैं। जितना भी बकरा आपको चाहिए सिर्फ बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे एक बार रब्ता करें, इंशाल्लाह आपके मतलब की चीज़ मिलेगी। आप मेरे दोस्तों की जो भी रेंज होगी इंशाल्लाह उसी रेंज के मुताबिक आपको जानवर मिलेंगे। हर तरह के हमारे पास जानवर मौजूद होते हैं। अगर फार्में करना चाहते हैं, आप बकरियाँ रखना चाहते हैं, आप फार्में भी कर सकते हैं। वो
बकरियां मेरे पास हैं वो भी आप ले सकते हैं। हर तरह के हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह जानवर मौजूद हैं। आपको हर तरह के आपको जानवर मिलेंगे। अगर आपको इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है, इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको बताऊंगा, तमाम और नस्लें भी आपको दिखाऊंगा और हर तरह की मैं आपको दिखाता भी रहता हूं। हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जानवर मौजूद हैं। आप किसी भी नस्ल के जानवर लेना चाहते हैं सिर्फ बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे रब्ता करें। ये बकरे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ मेरे दोस्त 10 बकरे मैंने आपको दिखा दिए है और इनका रेट जो है मेरे दोस्त बहुत मुनासिब है। रेट मैं लगाऊंगा एक फ़ाइनल रेट होगा, उसमें कमी पेशी बिल्कुल नहीं होगी, फ़ाइनल फिक्स रेट होगा मेरे दोस्त। इनका जो रेट है मैं आपको बताता हूँ, सिर्फ इनका रेट होगा 28,500 के हिसाब से मैं आपको पूरी लाट आपको दूंगा। अगर इसमें कुछ अलग लेना चाहें, अपनी मर्ज़ी के लेना चाहें, उनका रेट एक नहीं होगा, अलग होगा। और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, साथ घंटी को प्रेस करें ताकि मददगार भी जो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ।